एक मूर्तिकार को मूर्ति बनाने का ऑर्डर आता है। वह मूर्ति बनाने के लिए 2 पत्थर लाता है। सबसे पहले वह बड़े पत्थर को छेनी हथौड़ा मार मार कर आकार देने की कोशिश करता है। तभी वह पत्थर बोलता है कि मुझे मत मारो साहब, बहुत दर्द हो रहा है। मूर्तिकार को पत्थर पर दया आ जाती है और वह उसे छोड़ देता है। तब वह दूसरे पत्थर को लाता है और उससे पहले ही पूछ लेता है, मूर्ति बनने में दर्द होगा, अगर तुम तैयार हो तो मैं काम चालू करूं। दूसरा पत्थर खुशी खुशी हाँ कर देता है। मूर्तिकार उस पत्थर से बहुत ही सुंदर मूर्ति बनाता है। जब ऑर्डर देने वाले लोग मूर्ति ले जाने आते हैं तभी उन्हें पहला पत्थर दिखाई देता है और वह सोचते हैं कि यह पत्थर नारियल फोड़ने के काम आ जाएगा। मूर्ति को ले जाया जाता है और स्थापित कर दिया जाता है और उसके ठीक नीचे पहले पत्थर को भी। अब प्रतिदिन उस पत्थर पर सैकड़ों नारियल फोड़े जाते हैं। उसकी पीड़ा को देखकर मूर्ति कहता है, अगर उस दिन थोड़ा दर्द सह लिया होता तो आज इतनी तकलीफ नहीं झेलनी पड़ती। निष्कर्ष, अगर फ्यूचर अच्छा बनाना है तो संघर्ष तो करना ही पड़ेगा।